शेर क्यों कुछ जानवरों से दूर रहते हैं? हैशटैग फैक्ट नंबर 1, कंगारू पीछे की तरफ कूद नहीं सकते हैं। हैशटैग फैक्ट नंबर 2, शेर राइनोसोरस और हाथियों से दूरी बनाते हैं। हैशटैग फैक्ट नंबर 3, अगर आप लोग सभी प्लैनेट के नाम को एक साथ, शुरुआत के नाम को एक साथ लिखोगे तो लास्ट नेम जो होगा वो सन बनेगा, यानी MVEMJSUN बनेगा। हैशटैग फैक्ट नंबर 4, फेसबुक का पहला नाम फेसबुक ना होकर फेस मास्क